जब हमारे नाक में कोई डस्ट पार्टिकल चला जाता है तो नाक में मौजूद टाइनी नर्व हमारे ब्रेन को सिग्नल भेजते हैं, जिसके बाद हमारे फेफड़े फूलकर हवा स्टोर कर लेते हैं। ये हवा बाहर निकलने से पहले गला मजबूत हो जाता है और आंख और मुंह बंद हो जाता है और 160 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से हवा बाहर निकलती है, जिसके साथ साथ सलाइवा और म्यूकस भी निकलता है जो लगभग 26 फीट दूर तक चला जाता है। इसीलिए लोग छींकते समय नाक के सामने कोहनी कर लेते हैं या रुमाल रखते हैं ताकि नाक से निकलने वाले वायरस या बैक्टीरिया किसी को नुकसान न पहुंचा सकें।